अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो कैसे हैं आप? ये वीडियो मेरे उन प्यारे भाइयों के लिए है जो खुद कराटे लेकर मस्त होकर सो रहे होते हैं, लेकिन पास लेटे इंसान की नींद खराब कर देते हैं। सोते हुए सांस के साथ तेज आवाज आना, गर्दन के ऊपर का फैट बढ़ जाना सांस लेने के लिए में रुकावट बनती है। ऐसे में ऑक्सीजन जब ऐसे हिस्से से गुजरती है तो आसपास के टिश्यूज मुतासर होते हैं, उससे वाइब्रेशन पैदा होती है। उस वाइब्रेशन से पैदा होने वाली आवाज़ खराटे कहलाती है। खराटों की बीमारी आजकल आम पाई जाती है। बहुत सारे लोग इसे बीमारी नहीं बल्कि मजाक समझते हैं। ये बीमारी औरतों की निस्बत मर्दों में ज़्यादा पाई जाती है। लोग ज़्यादातर खराटे लेने के बारे में संजीदा ही नहीं होते, क्योंकि वो खुद तो लंबी तान कर सो रहे होते हैं, लेकिन साथ लेटे इंसान की नींद खराब हो जाती है। ख़ास तौर पर जब आप मेहमान बनकर कहीं जाएं, अगले के घर में प्राइवेसी ना होने की बिना पर आपको बाकी सब मेंबर्स के साथ सोना पड़े। ऐसी सूरत में बहुत शर्मिंदगी का बाइस बनता है वो शख्स जो खराटे लेकर दूसरों की नींद खराब करे। बात करते हैं ऐसी कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से खराटे पैदा होते हैं। नंबर 1, नाक का बंद रहना, टॉन्सिल्स का बढ़ जाना, वजन का बढ़ जाना, बलगम का होना, तंबाकूनोशी, शराब का इस्तेमाल, नींद के लिए गोलियों का इस्तेमाल करना और दिन भर की थकन। खराटे आने की वजह से जो मसाइल पैदा होकर बॉडी पर असरअंदाज होते हैं, यानी कि इसके नुकसानात क्या हैं। सांस लेने में बार बार रुकावट होने पर जिस्म का लेवल कम हो जाता है, जिसकी वजह से बीपी बढ़ जाता है, और अगर इसकी ज्यादा बढ़ जाए तो हार्ट अटैक भी हो सकता है। कई बार इंसान रात को सही सोता है, लेकिन सुबह उठकर पता चलता है कि मौत वाक़या हो चुकी है। इसकी वजह सांस लेने में दिक्कत पैदा हो सकती है। दिमाग पर भी दबाव बढ़ सकता है, जिसकी वजह से स्ट्रेस पैदा होता है। अभी चलते हैं इसके इलाज की तरफ। अपने सोने के अंदाज को बदलें। अगर आप सीधा सोते हैं तो इससे गले के मसल्स खींच जाते हैं, जिससे वाइब्रेशन पैदा होती है। हमेशा पहलू के बल सोएं, इससे आपके गले के मसल्स को क्रीम लाने से रोकने में मददगार साबित होते हैं। तकिए के बगैर सोएं या कोशिश करें कि बहुत ही पतला तकिया हो। रात में खाना कम और हल्का खाएं। गले की एक्सरसाइज करें। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। वॉक करने को अपना मामूल बना लें। 30 से 40 मिनट की वॉक के दौरान नाक से सांस लेते हुए मुंह से निकालें। अपने वजन को जितना हो सकता है कम करें। रात को सोने से पहले 1 गिलास नीम गर्म दूध में शहद डालकर पिएं। नीम गर्म पानी में हल्का सा नमक डालकर उसके गरारे करें। लहसुन के 3 से 4 जवे लेकर सरसों के तेल में पकाकर रात सोने से पहले गले और सीने पर मालिश करें। इसके अलावा अगर आप सरसों के तेल को कॉटन बड पर लगाकर नाक के दोनों नथनों में लगाकर साफ करें तो इससे भी मसला हल हो जाता है।